एक दबाव पसटिला है उसके मतलब भी कहा जाता है कि ये बहुत से खुवा की पैदाइश बच्चे की पैदाइश के वक्त उनके लिए मुफीद साबित होती है वो इस तरह के बाद ब्रीच केसेस केसिस कहलाते हैं बच्चे की के सर की बजाय उसकी पीठ बाहर की तरफ होती है और अल्लाह ताला ने उसको उल्टा करके पैदाइश के वक्त एक ऐसा तरीक़ा इख्तियार फरमाया है जिससे कम से कम तकलीफ़ से वो बच्चा बाहर आ जाता है लेकिन अगर पीठ हो तो जान का ख़तरा लाख हो जाता है उसके लिए बाज़ा वो इस तरह फंसता है कि औरत मर जाती है लेकिन वो बाहर नहीं आ सकता तो उसको ब्रिज केस कहते हैं ऐसे में आजकल ऑपरेशन हो जाते हैं तो ब्रीच केसेस के मतलब पल्सटेला 200 एक बहुत मुफीद दवा है अक्सर मैं सफ़र में हमेशा इसको साथ रखा करता था क्योंकि बाद दफा किसी सफर पर जाते हैं तो ऐसी दवाएँ जो औरतों और बच्चों वगैरह के काम आने वाली फौरी हैं उनमें बहुत मुफीद रहती हैं तो पलसाला का मैंने तजर्बा किया है अक्सर काम आती है मगर कई दफ़ा नहीं भी आती ऐसी सूरत में जो होम्योपैथ मुत टाइप के हैं वो कहते हैं जी सवाल ही नहीं पैदा होता बेशक किसको को को इलाज ना करो ये बेवकूफ़ी है और बाद सूरतों में जुल्म भी बन जाता है होम्योपैथी करें लेकिन अपनी कमज़ोरी को वक्त पर तस्लीम करना लाजिम है होम्योपैथी एक शिकस्त होगी तो तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है ना सही लेकिन आदमी की जान तो ना जाए किसी बेचारे की